सारे दर्शक का नाम जोड़ के राम राम भाई। आज का अपना टॉपिक है श्रृंगार रस का, कि श्रृंगार रस आजकल के गाने में भी बतेरा सुना हाँ और देखा भी हाँ कि कितना बागवान श्रृंगार रस लाऊँ हमें। और एक अपने जितने भी पुराने कवि हुए हैं उन्होंने भी खूब रचनाएं बनाई श्रृंगार रस की, और ऐसी रचना बनाई कि चाहे बापू बेटा इकट्ठे बैठ के सुनो, कोई शर्म नहीं और कोई डराली बात नहीं, यानी कि इतना बढ़िया श्रृंगार रस होया करता। तो कुछ एक श्रृंगार रस की रागनी हैं पंडित लक्ष्मीचंद जी की, अगली वीडियो में दूसरे कवियों के श्रृंगार रस की रचना भी लेके आवांगे। तो पंडित लक्ष्मीचंद जी की पद्मावत के इतिहास से है कि जिस टाइम पर पद्मावत अपनी सखियां के साथ नहाने के लिए जा है तो उस मौके की है कि इकट्ठी हो के नहाने चलांगी थम दो गढ़ धर लो सिर पर और गीत गावती चल लेंगी थम लगन लगा लो अर पर। पहली कली है कि सिर चोटी कर लग्या बोरला साज और डांडे वाली, आँख में स्याही मस्तक बिंदी जलफ नाग सी काली, सर्प ओढ़ चीर जरी का जो मद जोबन का पाली, और डूंगे ऊपर पड़ी तागड़ी जब्बे के माताली, घूर चलन दो ऊरा आली ज्यों पड़े तवाई नरप, और गीत गावती चालेंगी तम लगन लगा लो अरप। दूसरी कली है कि बोली सकल अकलमंद पूरी ना ठाडी ना माड़ी, सबके दौरा बांधन खाते नरम सूत की साड़ी, रेशमी कुर्ती कुणिया तक की आदि बुझाऊ गाड़ी, सरबती चूड़ी नरम कलाई चल टेम सरनाड़ी, परियां की खलरी फुलवाड़ी उड़े इंद्र की शे नगर पे, और गीत गावती चाल लेंगी थम लगन लगा लो अर पे। तीसरी कली है कि राम भजन का शोक लाग रहा सब न बाल्यपण में, कर स्नान भजन करण का कराया संकल्प मन में, किसी चीज की कमी नहीं थी सखियां केती जन्म में, और सोला कला भरपूर खिल्या पूनम सा चांद गगन में, जाल लागती ताल की तन में शीलक रहे जिगर पे, और गीत गावती चाल लेंगी थम लगन लगा लो अर पे। आखिरी कली है कि गोरी सांवली श्याम वर्ण की सुथरा बाणा दिख, ईश्वर राजी पद्मावत पर जो बनियाना दिख, किसी बेईमान की नजर लाग जा मौत ठिकाना दिख, और लक्ष्मी चंद ने भले बुरिया का सब जस गाना दिख, पास तकत कर जाना दिख उड़ धर्मराज के घर पे, और गीत गावती चाल लेंगे भाई थम लगन लगा लो अर पे। एक रागनी और है इसी किस्से से कि जिस टाइम पर पद्मावत उसकी सखियां के कहने तय रणबीर त मिलन जा है तो उस मौके की है कि जब सुनया सखी का बोल मर्द की वह देखण श्यान चली, कर घूंघट की ओट सेम के वह दूर खड़ी होगी। या थी टेक कली इसकी पहली कि चले थी सहज सहज पग धरती, जू जल पे मुर्गाई तरती, छैल के आस पास के फिरती, सुंदर रूप बदन अनमोल जणू सूरज की करण खली, कुछ दिन की बड़ छोट समझ के वह दूर खड़ी होगी। जब सुनया सखी का बोल मर्द की वह देखण श्यान चली, कर घूंघट की ओट सेम के दूर खड़ी होगी। दूसरी कली है कि डरू थी कदे नेम टूट जा निज का, रूप जणू बिजली के सा बिज का, घाघरा था पूरा बावन गज का, पड़े थी ओड़ी सोड़ी झोल जणू कचिया बड़ बेरहली, और मद जोबन की चोट दाब के वहाँ दूर खड़ी होगी। जब सुनया सखी का बोल मर्द की वह देखण श्यान चली, कर घूंघट की ओट सेम के वहाँ दूर खड़ी होगी। तीसरी कली है कि गोल पग केले के सा दर्जा, गात जणू लगे गोब में लर्जा, चाल जणू नीव बोझ तड़ नरजा, थे रुख सार लाल मुख गोल नैन जणू मिश्री की डली, और पतले पतले होठ चाब के वहाँ दूर खड़ी होगी। जब सुनया सखी का बोल मर्द की वह देखण श्यान चली, कर घूंघट की ओट सेम के वहाँ दूर खड़ी होगी। आखिरी कली है इसकी कि गुरु मान सिंह धर्म का दोहरा, लक्ष्मी चंद गया चित चोरा, सुथरी श्यान गाबरू छोरा, ढह पड़ी हो कै डामा डोल जब नजरा तें नजर मिली, फिर एक बार गई जमी पर लोट होंस कर दूर खड़ी होगी। जब सुनया सखी का बोल मर्द की वह देखण श्यान चली, कर घूंघट की ओट सेम के वहाँ दूर खड़ी होगी। एक रागनी है किचक वध से विराट प्रभु से, जब वे पांडव अज्ञातवास में राजा कमल नयन के पहुँच गए हैं तो जो रानी सुदेशना थी वो कहे सैरेंद्री को द्रौपदी को कि तेरे देश नगर का तोल नातन किस विद राखूँ कामनी,
जाता दिख नीर गले का, ठकर तेरे मद के डीक बड़े का, तेरे रूप जड़े का मोल ना जनू अंबर में चमका दामनी, तेरे देश नगर का तोल ना तन किस विद राखूं कामनी। करती बात जोड़ के दो कर खारी, कर्म करे की ठोकर, हे तेरे नौकर आड़ी खोल ना तेरी कौन भरेगा जामनी, तेरे देश नगर का तोल ना तन किस विद राखूं कामनी। रह सुबह श्याम हरी की रटना, यो मुश्किल से संकट कटना, तेरा डटना बात मखोल ना पड़न जाल बदन की थामनी, ए तेरे देश नगर का तोल ना तन किस विद राखूं कामनी। आखिरी कली है कि गले में गलिया विपत का फंद, तेरे सब छुट गए ऐसा आनंद, लक्ष्मी चंद झूठा बोल ना हो मुश्किल छंद लामनी, ए तेरे देश नगर का तोल ना तन किस विद राखूं कामनी। ये थी श्रृंगार रस की पंडित जी की, और एक रागनी है चंद किरण से पंडित जीयों की छंदबद्ध देखना कि कैसी रचना बनाई है, कि देखा चंद किरण का महल बाबा ने ली मार पलाथी। कली है इसकी कि ना गाऊं झूठे नागड़ रागड़ खागड़ की जूं टाड रहा, बार नगर तें सुरती हर तें घर तें फोटू काड रहा, करूं शोर शराबा तुरत खराबा बाबा चिमटा गाड रहा, मन गई दीख मेरा बड़गी डीख तू गाल दे बीख बेखारी में, किसे मीठे बोल दी काया छोल रही कोयल को कटारी में, क्यों ना ब्याह करवावे लाल खिलावे के थ्या वह मजा कवारी में, कदे चली ना जुड़ा के बैल ना लाए घूंघट गाती, देख्या चंद किरण का मैल बाबा ने ली मार पलाथी। दूसरी गली है कि हम नाज करें थे लिहाज करें थे राज करें थे घर ऊपर, सुन प्रेम नड़ी मेरा नाग लड़ी या बेखा पड़ी इस नर ऊपर, सुन फोटू वाली जड़गी लाली लटा बदाली सिर ऊपर, मई माँ बाणी को न्या जानी माराणी तो ओढ़ आया, बण मुद्रा आला ली मृग छाला काला कंबल ओढ़ आया, मेरी अकल बई के कसर रही मकई कई प्राणी छोड़ आया, कदे मसड़ू था इतर फलैल थे पाया मैं बूट बलाती, देखा चंद किरण का मैल बाबा ने ली मार पलाती। तीसरी कली है इसकी, हम घर तन लकड़ गए नक्शे जड़ गए छाड़े पड़ गए पाया मैं घट गया बलतन ना बोलूं छलते बड़ी मुश्किल तें आया मैं, सुन फोटू वाली अलग जगाली राख रमाली काया मैं, किस्मत सोगी कांटे बोगी तरीक होगी तस्वीर मने, हम नाथ नए बड़े कष्ट से गए मारा दा के तीर मने, ओए कई बरस में रहा तरस तू दरस दे दिए वीर मने, बाबा कर रहा दूने पर फैल जणू कोई मदरा पी रहा थी, देखा चंद किरण का मैल बाबा ने ली मार पलाती। आखिरी कली इसकी, मत चलिया कुरा मेरा लग्या छुरा माँ सूख बुरा हो दुनिया में, मेरी या नीत कद होगी जीत रही बीत ऋषि यार मुनिया में, मैं रहा ससक मेरा लगी चसक यो असक मूड ना गुनिया में, आशक मड़ता हाथ मसड़ता चलता बाबा हार रहा, क्यों ना मुट्ठी बीच डोरी खींच झाकी नीचे यार रहा, सुन चंद किरण माल्यक की शरण चमटे थे चरण चुचकार रहा, लक्ष्मी चंद कर दुनिया की सहली मतकारा में माती, देखा चंद किरण का मैल बाबा ने ली मार पलाती।